वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है? ठीक ठाक है। अच्छा, मैं आपके लिए आज इन्फॉर्मेटिव वीडियो लेके आया हूँ इन्फॉर्मेशन के लिए आपकी। जिन लोगों को खांसी बहुत ज़्यादा शदीद किस्म की खांसी होती है और खांसी का आराम नहीं आता, इनके लिए खांसी का सबसे बेहतरीन सिरप कौन सा है? सबसे खांसी दो तरह की होती है, एक खुश्क खांसी और एक बलगम वाली खांसी, जिसे हम एक्सपेक्टोरेंट और एंटीटसिव कहते हैं। सिरप एसिफाइल की डोज़ क्या है? सिरप एसिफाइल की डोज़ कुछ इस तरह से है कि अगर बच्चा नवज़ायदा बच्चा है, छोटा बच्चा है, तो उसे हम 1 चम्मच का चौथाई हिस्सा, मतलब चौथा हिस्सा 1 चम्मच का नवज़ायदा बच्चे को देंगे। और बड़े बच्चे के लिए, जिसकी एज 5 से 10 साल के दरमियान होती है, उसे हम 1 चाय का चम्मच दिन में 2 से 3 मरतबा दे सकते हैं। और बड़े बच्चे के लिए, बड़ों के लिए 10 से 20 साल के लिए हम 1 पूरा चाय का चम्मच दिन में 3 मरतबा। और बड़ों के लिए, अडल्ट के लिए, 20 से एज ज़्यादा के लिए हम 1 से 2 चम्मच दिन में 3 से 4 मरतबा इस्तेमाल करते हैं। अगर साथ गला भी ख़राब है, गले में खराश है, फिर साथ हम एंटी एलर्जी लेंगे। और अगर साथ गले की इन्फेक्शन है, फिर साथ हम एंटीबायोटिक भी इस्तेमाल करेंगे।